Hi, welcome to the video solution of speed test 18 for SBI JA. Let's start with the first question. The first 10 questions are from the comprehension, and it is about, I'll tell you the gist about the comprehension. It is about the story of a father and a son. The father is not very comfortable with the online transactions that are being done today. So the son describes this as the habit of the father to stay in the lines, pay in cash, because it feels like what is the value of the money if you don't have to work hard upon spending it as well. Since online transactions are just via the account or via debit card, so the actual value for money has decreased. This is the whole gist. So let's go through the questions. What is making our lives terribly simple? Usage of some useful applications? No. Browsing every available option to invest and grow the money? No. The ease of online transactions? No. Online banking, mobile banking, wallets and the related applications. D is the correct option. It is regarding the passage in which it says about this all the stuff like online banking, mobile banking, wallets and related applications. Second question, which among the following is true according to the passage? Author finally convinced his father to adopt net banking? No, not so. Author tries to coax his father to use money management applications. This is true, some extent is true. So B is correct, because the author doesn't want his father to keep on writing on pages rather than use Excels and all. So B is the correct option for question number 2. Third, which of the following statement from the author's father are actually true? How efficient I am when I pay bills through one of those mobile apps? No, the effort is the same, be it 100 rupees or 1000 for that matter. B is correct. In this line, the father is trying to say that whatever amount of money I spend, it is just the matter of clicks on my phone or on the internet. So this is what he is trying to say. So third question, B is the correct answer. Fourth, what is the characteristic feature of the author's father's approach when it came of clearing bills? His debit card pin remained carefully hidden in his t-shirt on a solid piece of paper. This is to some extent is true, but characteristic feature of author's father's approach when it comes to the clearing of bills. So this is true, but not in line with the father's approach. We'll go with the third next option, find peace in depositing all in the bank. This is true, some extent is true, but not approach for clearing the bills. Walking the couple of miles to pay an electricity bill at electricity authority's payment counter. C is true. So C is the correct option for question number 4. First two are also correct, but first describes the characteristic of the father and B as well, but not regarding clearing of the bills. So we'll go with the C option. Fourth question, C is the correct option. Fifth, the author's main objective in writing the passage is to first, criticize the people who still believe in walking the couple of miles to pay an electricity bill at electricity authority's payment counter. No. Father, son and matter of money. No. Wonder we are a generation where our salaries are being credited into an account from the word go. No. The exhort an interesting generational shift in the personal financial management. Yes. D is the correct answer, in which it says what kind of generation we have become, that the money is getting transferred directly into the accounts and we are spending from there. There is no money in our hands, and such in case it's not about the value of the money, it's about whatever amount you spend, the process is same. So see sixth question next. Most similar word to fervor, it's ardency. So A is the correct option for sixth question. Seventh, most opposite word of sacrosanct, it's conservated, which is our option D. So seventh question, D is the right option. Eighth is most similar word to skeptical. For eighth question, skeptical is distrustful. So D is the correct option for eighth. Ninth, most opposite for inertia, it's activity, which is our option C. So ninth question, C is the correct option. Most similar word for dissonance, first dissonant, it's contention, which is our option D. So 10th question, D is the correct answer. We'll go with the close test now, 11 to 20. So it's about the squirrel joining the service of the lion, and she somehow misses her time being as a natural squirrel, like running for nuts and roaming around the trees and all. But
she like comforts herself by saying so that while when I'll retire, I'll have a lot of nuts as promised by the lion, and then I'll enjoy the rest of my life. Okay, let's go. Squirrel joined the service of the lion, the king of the forest. He did whatever work was given to him quickly and well. The lion became dash. He became appreciative of him. Or fond. So C can be the better option. The lion became fond of him because of his activity, his work towards him, and dashed to give him, next question, 12th question, and dashed to give him a cartload of almonds as pension. So he promised, that is E. So 12th question, E is the correct option, that he promised to give him a cartload of almonds as a pension. When he retires, which is option A. So 13th question, A is the correct option. 14th question, the squirrel dashed the other squirrels in the forest because of their carefree nature. So the squirrel envied. So D is the correct option for 14th question. We'll go with the 15th question now. Which of the following in the, that is E, the squirrel dashed the other, he envied the other squirrel in the forest because of the carefree life. He longed to run up and down trees and leap from branch to branch like them, but he could not leave the king's side, and even if he could, he had to move with courtly dignity. He dashed himself with a thought. He consoled, that is our option D. So 15th question, D is the correct option, consoled. He consoled himself with the thought that at the end of his career, he would receive a cartload of almonds, food, that few squirrels got to taste in their lifetime, which is C. So 16th question, C is the correct option. They will dash me then, they will envy me then, that is C. So 17th question, C is the correct option. He would tell her himself. Many years passed by and the squirrel became old, which is A. So 18th question, A is the correct option. Old, and then it was time for him to retire. The king gave a grand banquet in his honor, and at the end of it presented him with a cartload of almonds as he had promised. The squirrel had waited so long for this day, but when he saw the almonds, he was seized with misfortune, which is E. So 19th, or we can say sadness, because he was sad to see all them. Why? That is in the next line. He realized they were of no use to him now, as he had lost all his teeth, which is D. So 20th question D and 19th question as well, D is the correct option. We'll go with the 21st option now, 21st question, that is error detection. In calling for a nationwide united front of groups that has been left out of quota packages, Hardik Patel needs to stay away from violent rhetoric. United front of groups that was that have been, because it's groups, so we can't use has, we have to use have. So B is the option where there is an error. So 21st question, B is the correct answer. 22, an alleged internet banking fraud or duplication of debit card could be enough for brand like you as one who threaten the unity, integrity, security of India. So C is the correct option for 22nd. It should come for a brand like you, not brand you as one. This is correct. This has the error. So 23rd, university teachers certainly command salaries at a steep discount to what they will earn, to what they earn, because if their skills are deployed in industry. So it is what they will earn, it's about what they earn at present. They will be ready to allow a steep discount. So C is the correct option for 23rd. We'll go with the 24th. Calling for a collective fight for corruption, former Supreme Court judge said that the good governance is a fundamental and basic right contemplated under the Constitution. Calling for a collective fight, not for corruption. We don't fight for corruption, we fight against the corruption. So calling for a collective fight against corruption, that is A. So 21st question, 24th question, A is the correct option. 25th, the demand for 1 rank 1 pension is high
in emotive content and also in the potential to blow a hole through government finances, as all civil and paramilitary employees demand parity. There is no error in this sentence, so we'll go with option E. 25th question, E is the correct option. 26th, the board decision has proved employees has provided employees with the opportunity to acquire up to 100 shares by the company is wrong, of the company. Like, we acquire shares of the company, not by the company. That is the third party vendor, of course, but in this case, it should be shares of the company. Okay. 27th, most criminals realize that they may be caught, but nevertheless, they are prepared to take the risk. Since it is written most criminals, so we will write realize. If there is only one criminal, like the criminal realizes, then it is fine. So most criminal is fine, realizes is wrong. So B is the correct option for 27th. 28th, there is all sorts of regulation that have to be met before we get a license. There are all sorts, because there is sorts is plural, so we have to write R. 29th question, the scheme has been implemented only in this part of the country, not these. So 29th question, B is the correct answer. We'll go with the 30th question now. For the effective delegation, the authority granted must be concerned with the assigned responsibility. No, the for effective delegation, the authority granted is concerned, so must be should be avoided. So 30th question, C is the correct answer. We'll go with the 31st now. 65% of 820. All right. Plus 42% of 1250. Plus question mark. This is our question. We can shift from right hand side to left hand side by putting a minus in front of it. Or yahan par is equal to x. Alright. This comes out to be 533. Alright. 64 we know. This comes out to be 525. Alright. So x comes out to be 72 from here, which is our option B. 32nd question. जो मिक्स फ्रैक्शन है ना, जैसे थ्री टू बाय थ्री, राइट, इसके हम फाइव वन बाय फाइव इज ऑल्सो कैन ऑल्सो बी रिटन एज फाइव प्लस वन बाय फाइव. सिमिलरली टू प्लस टू बाय फिफ्टीन प्लस थ्री प्लस टू बाय थ्री. फाइव टू और थ्री is 10 plus 1 by 5, 2 by 15, 2 by 3. 5, 15 or 3 ka LCM hota hai, 15, 3 se multiply karenge, 1 se, 3 hai to 10 se multiply karenge. Alright, 10 plus this, 3 plus 2 is 5, 5 plus 10 is 15, so 10 plus 15 by 15 is 1, so the answer comes out to be 11, which is none of these. Alright, next question. We should remember it is 1 by 4. I will directly write 21 over here. Or for simplification, we can write 84 at present. Then it should be multiplied by 24. All right, 24% of 85. Okay, 6, 25,
फोर से अगर कर रहे हैं तो 517, दिस इज 21, ऑल राइट. सो दिस कम्स आउट टू बी 21 इंटू 20.4, विच कम्स आउट टू बी 42.8 नियर अबाउट, विच इज आवर ऑप्शन 42.8.4, विच इज आवर ऑप्शन डी. सो 33rd क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. विल गो विद द 34th क्वेश्चन नाउ. Plus 164 plus 65 minus 132. This whole comes out to be 463 minus 132. This comes out to be 331, which is our option D. So 34th question D is the correct option. We'll go with 35. 3136 under the root. माइनस 1764. इसके लिए हमें अंडर रूट निकालने आने चाहिए. 31 से सबसे पास वाला स्क्वायर इज 5, और कौन से दो यहां पर लग सकते हैं जिसमें 6 एंड में आए, दैट इज कैन बी बिकॉज ऑफ 54 एंड 56. ये दो ऑप्शन है हमारे पास. अब ये देखना 5 से नेक्स्ट कौन सा आता है, 6 आता है, तो 5 6 30 30 है, तो ये 31 है. अगर ये बड़ा आता है 30 से इनके मल्टीप्लिकेशन से, देन वील चूज द बिगर नंबर विच इज 56. सिमिलरली ओवर हेयर 17 के पास है 4 स्केयर, दैट इज 16, और एंड में 4 कैसे आ सकता है, बिकॉज ऑफ 2 या बिकॉज ऑफ 8. 4 के नेक्स्ट आता है 5, 5 इंटू 4 इज 20, क्योंकि ये छोटा है, 17 इज स्मॉलर देन 20, then we have to choose the smaller number which is 42. 56 minus 42 is 14, और हमें इसका square निकालना है, which is 196, which is our option E, that is none of these, because B में 196 का square है, so we can't choose B. चलिए आगे चलते हैं. 16.9 under the root of 1.69 plus under the root of 0.0009. ठीक है, 16.9 तो हमें ऐसे ही आ जाएगा. अगर आप ध्यान से देखें तो ये 13 का स्क्वायर बाय 100 है और 10 का स्क्वायर. सिमिलरली ये 3 का स्क्वायर बाय 100 स्क्वायर का अंडर द रूट है, मतलब 16.9, 13 का स्क्वायर हट जाएगा, स्क्वायर रूट से कट जाएगा, तो ये 1.3 बचेगा, 3 रह जाएगा और ये 100 बचेगा, तो 0.03. दिस कम्स आउट टू बी 18.23, विच इज आवर ऑप्शन डी. सो 36 क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. विल गो विद द 37th क्वेश्चन नाउ. 7.731 - 0.690. 37th क्वेश्चन के लिए तो हम जो माइनस वाली टर्म्स है उन्हें एक साथ ऐड कर लेते हैं, प्लस वाली 52.901 ऐसे रहने देते हैं और माइनस वाली इन सब टर्म्स को एक ही बार में ऐड कर देते हैं.
this comes out to be 25.984. 52 minus 901 is 26.817 or 917. So B is the correct option for 38. By how much is 3/4 of 568 lesser than 7/8 of 1008? मतलब 7/8 of 1008 यहाँ रखेंगे क्योंकि वो lesser होने वाला है 3/4 of 568. Definitely 8 से कटता होगा क्योंकि ये 2 से भी कट रहा है और ये 4 से भी कट रहा है. 4 से कटने के लिए last two digit 4 से divide होना चाहिए और 2 से तो यहाँ पर even ही होना चाहिए. राइट right. 982 माइनस 426 882. हाँ 882 सो इट इज 456 विच इज आवर ऑप्शन डी. सो 38 क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. 39th की ओर चलते हैं. तो 39th क्वेश्चन के लिए 1.5 है और इसको अगर हम डिवाइड करेंगे ना तो इट शुड कम 3.6 और 1.5. कोई यहां पर शॉर्टकट नहीं लग रहा हमारा. 3.6 और 1.5 तो होगा हमारा 5.4 प्लस करेंगे तो इधर भी हमें मल्टीप्लाई करके ही निकालना पड़ेगा. दिस शुड कम एज 3.4. इट शुड कम एज 8.8 विच इज ऑप्शन डी. सो 39th क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. ये मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा आपको. देर इज नो शॉर्टकट फॉर दिस. 40th क्वेश्चन 25% दैट इज 1/4 ऑफ 50% दैट इज 1/2 ऑफ 2/3. यहां नहीं है पर क्वेश्चन में 2/3 था ऑफ 630. राइट ये डेफिनेटली पॉइंट्स में ही आएगा. विच इज बी. सो 40th क्वेश्चन बी इज द करेक्ट आंसर. चलिए 41st की ओर चलते हैं. सीरीज का सवाल है. मिसिंग सीरीज है बीच में 6, 13, 38. देन देर इज समथिंग मिसिंग. देन 5, 32. देन 2, 6, 7, 5. फॉर दिस इफ यू ऑब्जर्व इट केयरफुली इट इज यहां से 6 × 1 प्लस 7 × 1 विच कम्स आउट टू बी 13. ऑलराइट देन इट इज 13 × 1 प्लस 5 × 2. 13 × 1 13. थर्टीन को अगर टू से करेंगे तो इट वुड कम आउट एज 26 प्लस 6 × 2 विच इज 12 विच कम्स आउट टू बी 38. दिस इज हाउ इट इज. दस 38 × 3 प्लस 5 × 3 विच कम्स आउट टू बी 129. दिस इज आर ऑप्शन A. So 41st question A is the correct option. We'll go with 42 now.
0, 4, 18, 100 and 180. For 42nd question, this is 1 into 1 into 1 minus 1, which is 0, 1 into 1, that is 2 cube minus 2 square, 8 minus 4 is 4, similarly 3 cube minus 3 square, 3 cube is 27 minus 9 is 18, so 4 cube minus 4 square, 64 minus 16, which comes out to be 48. For 42nd, yes, 48, so D is the correct option for 42. We will go with 43rd now. It's 3 and then 100, 297, 594 and 991, then break. 43rd question. So, it is 3 plus 97 comes out to be 100, alright. Then it is 100 plus 197 is 297, alright. Then 297 plus 297, 594. Then it is 594 plus 397, which comes out to be 991. So, this should be 991 plus 497, which comes out to be 1488. Thus, none of these is the option. So, E is the correct option for 43. Let's go for 44 now. See, it's 1 into 2 raised to power 1, it's 2 into 2 raised to power 2, that is 2 into 4, which is 8, alright. 3 into 2 raised to power 3, that is 3 into 8 is 84, similarly 4 into 2 raised to power 4, 5 into 2 raised to power 5 and 6 into 2 raised to power 6, that is 6 into 64, which is 384. 44th question, D is the correct option. 45th question, one one two, 119, 140, 175, 224 and the rest. 45th, it is plus 7, then it is plus 21, which is 7 into 3, alright. Then it is 35, which is 7 into 5, then 49, which is 7 into 7. So, 3, 5, 7, then it should be 7 into 9. So, this should be 63. This should come out as 287, which is option C. So, 45 question, C is the correct option. 46, it's DA now.
लेट्स सी व्हाट इट इज. सो हमें तीन लाइन्स दे रखी हैं 15, 16, 17 की. व्हाट इज द मैकेनिकल इंजीनियरिंग एनरोलमेंट इन 2017 इज व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल एनरोलमेंट इन 2017. जो 2017 की टोटल एनरोलमेंट आती है दैट इज 610 और मैकेनिकल की सिर्फ दी गई है हमें 70. इसका हमें परसेंटेज निकालना है. दिस कम्स आउट टू बी 11.475 विच इज आर ऑप्शन ए. सो 46 क्वेश्चन ए इज द करेक्ट आंसर. 47th की ओर चलते हैं. इन विच ईयर द शेयर ऑफ कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग इज मैक्सिमम इन द इंजीनियरिंग सेक्टर. तो इंजीनियरिंग में 2000 अगर हम 16 में चेक करें सो वो 120 आती हैं एनरोलमेंट्स. ऑलराइट 15 16 17 में सो जो 16 है कंप्यूटर इंजीनियरिंग का वो 120 है. 15 में 150 है और 100 है हमारा 2017 में. ठीक है तो 120 हो गया और टोटल इंजीनियरिंग जो एनरोलमेंट थी वो है हमारी 220 दैट इज 50, 50 and 120. ऑलराइट सो 47th की हम बात करें तो अगर हम शेयर निकालेंगे तो 120 जो कि टोटल है कंप्यूटर साइंस का 2016 में जबकि जो टोटल पूरी हुई है वो है 220. व्हेन यू फाइंड आउट द शेयर इट वुड कम एज 0.54. सो दिस इज द मैक्सिमम. सो 2016 इज द करेक्ट आंसर फॉर 47th क्वेश्चन. 48th क्वेश्चन विच व्हाट इज द रेशियो बिटवीन एवरेज एनरोलमेंट स्टूडेंट्स इन 2015 टू 2017. देखिए अगर रेशियो निकालनी है एवरेज की तो तीन साल ही तीन डिग्री 1, 2, 3, 4, 6 डिग्रीज हैं. हमें टोटल सम करके 16 से डिवाइड करने की जरूरत नहीं है. क्यों नहीं है? क्योंकि एट द एंड हमने रेशियो ही निकालना है. मतलब सम ऑफ 6, सम 1 ऑफ 6 एंड सम 2 ऑफ 6. तो 6, 6 तो डेफिनेटली कट ही जाएगा तो हमें सिर्फ सम 1 और सम 2 ही निकालना है. तो 2015 में जो टोटल एनरोलमेंट्स हुई हैं वो है 560 और हमें दूसरा ईयर कौन सा निकालना है 2017. तो 2017 वी हैव द टोटल एनरोलमेंट्स है 610. सो इट शुड बी 560 upon 610. वी डोंट नीड टू फाइंड बाय 6 एवरी टाइम दैट विल कंज्यूम आवर टाइम एज वेल एंड वी डोंट नीड एक्चुअली. सो इट इज 56/61 दैट इज ऑप्शन सी. सो 48th क्वेश्चन सी इज द राइट आंसर. 49th If X is the change in the percent of students enrolled in BCom from 15 to 16 and Y is the change in the percent of enrolled in BCom from 16 to 17, then we have to first find X and then Y and then compare them. So for X, we have 130 as the total one divided by the change is this by 120. Iska percentage nikalna hoga. This is 10. So 1000 by we can say 1000 by 120 or 100 by 12. For Y, we have the total, the next year enrollment is 120 and the next year is 130 divided by again 120, 130 into 100. This comes out to be minus 100 by 13. एनीवे ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है तो डेफिनेटली एक्स इज ग्रेटर देन वाई यहीं से प्रूव हो जाता है विच इज आर बी. सो 49th क्वेश्चन बी इज द राइट आंसर. व्हाट इज द एवरेज इंक्रीज इन एनरोलमेंट इन 16 फ्रॉम 16 टू 17. 16 टू 17 के लिए अगर हम देखेंगे तो 50th क्वेश्चन में एनरोलमेंट 16 में हमारी हुई थी 510. ये हम लास्ट क्वेश्चन में भी 570 दिस इज ऑलरेडी बीन फाउंड इन द previous question. For 2017 it's 610. Alright, so jo required hume average nikalni hai. This would be the difference between them by 2 because 6 streams hai to by 6 hi karenge hum. So this should come out as 6.66.
which is our option A. So 50th question, A is the correct answer. 51st. X plus 5y plus 1 is equal to 0 and y square minus 15y plus 26. 51st के लिए हम पहले y निकाल लेंगे, जो कि दिया गया y square minus 15y plus 26 equals to 0. Alright, y square minus 15y plus 26 equals to 0. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये निकलेगी हमारी 2 और 13, सो 13 और 2 यही दो निकल रहे हैं इसके, माइनस का प्लस, प्लस का प्लस, 13 और y 13 और 2 निकलेगा, इससे हमारी x की वैल्यू आएगी माइनस 66, जब हम इसको पुट करेंगे x प्लस 5y प्लस 1 इक्वल्स टू 0 में, तो x की वैल्यू यहां तो माइनस 66 आएगी, यहां माइनस 11, ये टर्न बाय टर्न हम इसको पुट करेंगे यहां पे, definitely y is greater than x, so c is the correct option for 51st. 52nd क्या चलते हैं, x square minus 200x plus 6400, घबरा मत जाइएगा इसको देख के, जितने सारे zeros हैं इनके लिए हम हमारे लिए ये 2 और 64 ही है एक तरह से, तो वो होगा 160 और 40, 16 4 जा 64 और दोनों ऐड करके 20 तो आ ही रहा है. ऑलराइट, सो माइनस का प्लस आ जाएगा, प्लस का प्लस, x की यहां ये वैल्यूज है, y के लिए देखते हैं, y स्क्वायर माइनस 200y प्लस 840. सो 840 के लिए हम क्या कर सकते हैं, 21 और 2 नहीं बनेगा, हमारे 52nd क्वेश्चन के लिए ये भी 120 और 8 से अगर करेंगे, यस, तो 120 और 80 निकलेगा, और 140 और 60, यस, 140 और 60 निकलेगा, माइनस का प्लस, प्लस का प्लस, सो दिस इज समवेयर इन बिटवीन, कोई नो रिलेशन इज फॉर्म्ड, दैट इज आवर ऑप्शन ई, सो 52 ई इज द करेक्ट ऑप्शन. 53rd के लिए चलते हैं, एक्स माइनस 2y इक्वल्स टू 0 और क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस, एक्स स्क्वायर प्लस x प्लस 1 बाय 4 इक्वल्स टू 0, जो 1 बाय 4 उसको ले आते हैं, 4x स्क्वायर प्लस 4x प्लस 1 इक्वल्स टू 0, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करके भी 4 चाहिए, वो 2 बाय 2 और 2 की वैल्यू निकल आएगी, 2 1 बाय 4 और 2 1 बाय 4 प्लस का माइनस, माइनस प्लस इज माइनस, सो दिस कम्स आउट टू बी माइनस 1 बाय 2 एंड माइनस 1 बाय 2 अगेन, दिस वाइल, अब इस वैल्यूज को हम इसमें पुट करेंगे तो हमारी x की वैल्यू आएगी 1 बाय 4, सॉरी y की वैल्यू हमारी आएगी 1 बाय 4, x की तो वैल्यू हमारे पास ये है, इन x की वैल्यूज को हम यहां पुट करेंगे तो y की वैल्यू हमारे पास आएगी माइनस 1 बाय 4, सो दिस इंप्लाइज y इज ग्रेटर देन x. So, for 53rd question, C is the correct option. We'll go for the next question, 54. X plus 2y minus 15 equals to 0. इसमें value put होगी. दूसरा है, x square plus 12x प्लस 20 इक्वल्स टू 0. ऑलराइट, ये 5 और 4 से नहीं हो सकता, 10 और 2 से हो सकता है, सो 10 और 2 प्लस का माइनस, माइनस का माइनस, सो हमारी x की वैल्यूज आई हैं माइनस 10 और माइनस 2,
तो y की वैल्यू के लिए 15 माइनस 6 बाय 2 निकालना होगा, ऐसे हम वैल्यूज पुट करेंगे तो y की वैल्यू, ठीक है, y की वैल्यू यहां से आएगी 17 बाय 2 एक बार और दूसरी बार 25 बाय 2। एनी डे ये माइनस में ये प्लस में, तो y इज ग्रेटर देन x, सो c इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर 54। फिफ्टी फाइव क्वेश्चन देखते हैं। 5x प्लस 6y इज इक्वल टू 19, 3x प्लस 7y इज इक्वल टू 33। ये साइमल्टेनियसली सॉल्व होगा हमारा, इसको इंटू 3 कर लेते हैं और इसको इंटू 5 कर लेते हैं, तो 15x प्लस 18y इज इक्वल टू 57 एंड 15x प्लस 35y इज इक्वल टू 165, ठीक है, दिस कम्स आउट टू बी 17y इक्वल्स टू 55th क्वेश्चन 108, सो y कम्स आउट टू बी 108 बाय 17। तो पुट करेंगे जब इसमें तो x का हमारा आएगा आंसर माइनस 65 अपॉन 17, ये माइनस में है ये प्लस में, तो y इज ग्रेटर देन x, सो c इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर 55 क्वेश्चन एज वेल। 56 की ओर चलते हैं। A man divides some money among three boys A, B, C. The ratio of amount received by A and B together and B is 5:3 and C is 1/3 of the amount. अगर total X है हमारी और C को मिल गई 1/3, so X by 3, और A और B को मिली है 2X by 3, जो x से बचेगी, दिस कम्स आउट एज 2/3 ऑफ x, ठीक है, और ये हमें ऑप्शन दे रखी है कि a प्लस बी अपॉन बी इज 5/3, ऑल राइट, ए एंड बी टूगेदर यानी के ये हमें दे रखा है 5/3, मतलब के 3a प्लस 3b इज इक्वल टू 5b क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद, सो 3a इज इक्वल टू 2b, सो a बाय बी इज इक्वल टू 2/3। ए और बी की हमें रेशो दे रखी है 2/3 और हमें टोटल सम भी पता है, तो क्यों ना हम इसको फाइंड आउट ही कर लें। सो 2/5 ऑफ 2x/3 इज व्हाट ए विल गेट, विच इज 4x/15, दिस इज फॉर ए, ऑलराइट। सिमिलरली बी का है हमारे पास 3/5 ऑफ टोटल इज 2x/3 विच कम्स आउट टू बी 2x/5। तो अब c का हमें पता है x by 3 है, दैट इज a इज टू b इज टू c, a को मिल रहा है 4x/15, b को मिल रहा है 2x/5 और c को मिल रहा है x/3, 15 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 4x रह जाएगा और x तो कट ही जाएगा, तो 4 रह जाएगा, 5 के लिए यहां 6 आ जाएगा, इंटू 3 करना पड़ेगा और इसके लिए इंटू 5 करना पड़ेगा, तो 4:6:5 विच इज आर ऑप्शन डी। सो फॉर 56 क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। 57 की ओर चलते हैं। द प्रॉफिट अर्न्ड बाय सेलिंग अ टी शर्ट फॉर 577 इज सेम एज द लॉस इनकर्ड आफ्टर सेलिंग द सेम टी शर्ट फॉर 295।
575 की जब बेची थी तो प्रॉफिट इतना था, लॉस के लिए सीपी माइनस 2 कितने की बेची, 295 की, ये लॉस है, दोनों सेम है, सीपी इधर ले आएंगे तो मतलब 2CP इज इक्वल टू 575 प्लस 295, यानी कि 2CP इज इक्वल टू 870, तो CP इज इक्वल टू 435, विच इज नॉट इन आवर ऑप्शन, सो E इज द करेक्ट ऑप्शन 57, नन ऑफ दीज E. 58 की ओर चलते हैं. There were 56 soldiers in a camp. Due to selection of 14 new soldiers, the expense of the camp increases 300 per day. Okay. While the average expenditure per head diminished by 30 rupees, what is the approximate up to 2 decimal hume find karna hai, original expenditure of per day. So, let's say original expenditure tha, wo tha X. Alright. To pehle tha 56 log the, to 56 X ho gaya. प्लस 300 रुपए इंक्रीज हुआ ना, एक्सपेंस इंक्रीज बाय 300, उससे क्या हुआ कि जो टोटल एक्सपेंस था रुपीज 30 पर हेड डिक्रीज कर गया, और टोटल सोल्जर्स कितने बचे हमारे 56, और 14 लोग नए आए हैं, और पर हेड 30 कम भी हुआ. दिस इज व्हाट इज द इक्वेशन फॉर्म ऑफ द सेंटेंस दैट इज गिवन ओवर हियर, के पहले 56 था, अगर ओरिजिनल एक्सपेंस x था पर पर्सन, तो 56x वाज द ओरिजिनल एक्सपेंडिचर प्लस 300 इज द पर डे इंक्रीज कर दिया गया एक्सपेंस. उससे क्या हुआ, जो नए लोग आए 56 प्लस 14 दैट इज 70, उससे पर हेड एक्सपेंडिचर बाय 30 कम हो गया. ये इक्वेशन बनते हुए हमें क्लियर हो जाता है कि x की वैल्यू आ जाएगी प्लस 300 इज इक्वल टू 70 इंटू x माइनस 30, यानी के 56x प्लस 300 इज इक्वल टू 70x माइनस 210. 56x इधर जाएगा, 210 इधर आएगा, तो यानी के 14x इज इक्वल टू 510, x कम्स आउट टू बी 510 बाय 14. तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे ये 171.43 तक जाएगा, which is our option C. So 58 question C is the right answer. We'll go for 59 now. The least number to be subtracted from 945 to make it a perfect square. देखिए 945 है, perfect square इसके आसपास कौन से होते हैं, यहाँ तो 900 है जो कि 30 का square है, या 961 है जो 31 का square है. This is somewhere in between. So, अगर 45 से यहां लेके जाना है तो इट हैज टू बी इंक्रीज मच मोर. सो लीस्ट नंबर टू बी सब्ट्रैक्टेड इज 45. यहां के लिए 45 इंक्रीज करना होगा, और सो 45 मस्ट बी रिड्यूस्ड टू बिकम टू मेक इट अ परफेक्ट स्क्वायर, दैट इज डी. सो 59 क्वेश्चन डी इज द करेक्ट आंसर. विल गो टू द नेक्स्ट सेक्शन, दैट इज 60th क्वेश्चन. A train covers 430 kilometers in 5 hours. The speed of the bike is half the speed of the train. 430 kilometers in 5 hours. ये speed है train की. This comes out to be 86. ठीक है? जो bike की speed है उससे half है 86 की. That is 43. ठीक है? How much time will it take to cover a distance of 305? So distance is 301, time taken is distance by speed, that is 301 by 43. If you observe it carefully, it is clearly visible, वो 7 का multiple है, so 7 hours, that is B. So 60th question B is the correct answer. 61st we go for. question हमारी screen पे आ जाना चाहिए अब तक.
चलिए आगे 61st क्वेश्चन. फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग ईयर द राइज एंड फॉल इन द प्रोडक्शन. 61st क्वेश्चन अब हमारी स्क्रीन पर है. फ्रॉम द प्रीवियस ईयर इज मैक्सिमम फॉर द इंडस्ट्री सी. तो 61st क्वेश्चन का आप देखेंगे तो 2014 में अगर हम ध्यान से देखें तो 20 से 30 हुआ है. सो 30 माइनस 20 बाय 20 इज 10 बाय 20. इसका परसेंटेज निकालना है, दैट इज 50%. सो 61st क्वेश्चन 2014 का बिल्कुल सही है. सो ए इज द करेक्ट ऑप्शन, दैट इज 2014. 62 की ओर चलते हैं. बी क्वेश्चन 62. एवरेज कंजम्पशन ऑफ वाटर फॉर 5 ईयर्स फॉर इंडस्ट्री बी इज ग्रेटर देन द एवरेज कंजम्पशन ऑफ वाटर फॉर 5 ईयर्स बाय सी बाय व्हाट परसेंट. चलिए सी की हम एवरेज कंजम्पशन निकालेंगे, उसके बाद हम बी की निकालेंगे एक पर्टिकुलर ईयर के लिए. एवरेज कंजम्पशन बी की है 31 लीटर्स, ठीक है. और अगर हम सी की निकालें तो निकलती है 28 लीटर्स. डिफरेंस निकालना है हमें, तो 31 माइनस 28 बाय 28 विच इज 3 बाय 28. इसका परसेंटेज निकालना है, दैट इज कम्स आउट टू बी 100 बाय 7. अगर 100 बाय 7 हम वैसे निकालें तो 6.8% आता होता है, विच इज ऑप्शन बी. सो 62 क्वेश्चन बी इज द करेक्ट आंसर. 63rd की ओर चलते हैं. तो टोटल कंजम्पशन बाय इंडस्ट्री ए फॉर ईयर 12 से लेकर 14 तक इज व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल कंजम्पशन बाय बी फॉर द सेम पीरियड. अच्छा ए की अब टोटल कंजम्पशन निकालेंगे तो आएगी 105 लीटर. बी की जब इन्हीं सेम ईयर्स के लिए निकालेंगे तो 90 लीटर्स. दोनों लाख लीटर्स में है क्योंकि हमें इन दोनों का कंपैरिजन ही करना है, रेशो निकालनी, तो वी कैन अवॉइड द लाख ओवर हियर. तो बोला है कि ए की जो कंजम्पशन है वो बी का कितना परसेंट है, दैट इज 105, दैट इज एज कंजम्पशन बाय 90. इसका परसेंटेज निकालना, दिस कम्स आउट टू बी 116.6%, विच इज ऑप्शन सी. सो 63rd क्वेश्चन सी इज द करेक्ट ऑप्शन. 64th की ओर चलते हैं. फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग ईयर द कंजम्पशन बाय इंडस्ट्री ए एज अ परसेंट ऑफ कंजम्पशन बाय सी इज मिनिमम. ये 2015 के लिए निकलेगी. कितनी निकलेगी मैं बता देता हूँ. 25 है ए की, 35 है सी की. इसका परसेंटेज निकालना है, दैट इज 5/7 ऑफ 100. दिस कम्स आउट टू बी 71.4%. सो 2015 इज द राइट आंसर, दैट इज डी. सो 64th क्वेश्चन डी इज द राइट आंसर. 65th की ओर चलते हैं. टोटल कंजम्पशन बाय इंडस्ट्री ए इन दीज 5 ईयर्स इज व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल कंजम्पशन बाय बी एंड सी कंबाइंड इन 5 ईयर्स. तो ये हमारा देखो कैलकुलेटिव चल रहा है बेसिकली, ये डी आई हमारे लिए. ये 160 लाख लीटर निकलेगा और बी और सी का कंबाइंड निकालना है ये 5 सालों के लिए. दिस कम्स आउट टू बी 300 लाख लीटर. हमें निकालना है ए का एज कंपेयर टू बी प्लस सी का परसेंटेज एज पर द क्वेश्चन. सो मतलब 160 बाय 300 का परसेंट निकालना है. दिस कम्स आउट टू बी नियर अबाउट 53 point something, 53.33, विच इज ई ऑप्शन. सो 65 क्वेश्चन ई इज द करेक्ट आंसर. चलते हैं आगे, ये हमारा रीजनिंग सेक्शन स्टार्ट हो चुका है. देयर आर 6 पीपल लिविंग ऑन डिफरेंट फ्लोर्स ऑफ द बिल्डिंग. 6 फ्लोर बिल्डिंग है. चलिए 6, 5, 4, 3, 2, 1. चलिए L lives on the even number floor. L lives on the floor immediately below K's floor and immediately above M's floor. तो अभी तक हमें कोई डेफिनेट नहीं आई है, बस इतना पता चला अगर L जो है वो हमारा एक even number floor पे बैठा है and it is immediately below K and immediately above M. तो 6 eliminate हो जाता. अगर L को हम यहाँ बैठाएंगे तो K ऊपर fit नहीं हो सकता. तो दो ही option बचती हैं, एक 4 की एक 2 की. चलिए पहले हम 4 से करके देख लेते हैं. L यहां पर बैठाएंगे, K इधर, और उसने बोला है कि M के ऊपर बैठता है, तो ये रहा. आगे चलते हैं. P lives on a floor immediately above N.
ठीक है, पी और एन यहीं बैठ सकते हैं क्योंकि दो यहां खाली है और यहां ओ बैठेगा. चलिए क्वेश्चन देखते हैं. हु अमंग द फॉलोइंग लिव ऑन द फ्लोर एग्जैक्टली बिटवीन के एंड पी. के और पी के बीच में दो लोग बैठ रहे हैं, वो है एल और एम, विच इज ऑप्शन सी. 66 क्वेश्चन का सी आंसर बनेगा. 67th, ओ लिव्स ऑन द सिक्स्थ नंबर फ्लोर विच इज ए. 68th, विच अमंग द फॉलोइंग डज लिव ऑन द फिफ्थ फ्लोर. फिफ्थ फ्लोर पे के बैठते हैं, विच इज आर ऑप्शन डी. सो 68th क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं. 69th पजल है फिर से. ट्वेल्व पीपल आर सिटिंग इन टू पैरेलल रोज कंटेनिंग सिक्स पीपल इन सच अ वे दैट देयर इज इक्वल डिस्टेंस बिटवीन द टू रोज एंड बिटवीन एडजेसेंट पीपल. पहली रो पे पी क्यू आर एस टी वी रहते हैं एंड दे आर फेसिंग साउथ. चलिए छह लोग बैठाने, एक दो तीन चार पांच छह, और इनके सामने ही बैठाने हैं अगले लोग. जो ऊपर वाले रो हैं वो नीचे देख रहे हैं साउथ की तरफ, तो वो है पी क्यू आर. मैं ऊपर लिख देता हूं पी क्यू आर एस टी वी, ठीक है. और नीचे जो नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं वो है ए बी सी डी ई एफ तक, ठीक है. ऑल ऑफ फेसिंग साउथ. ए सेट्स थर्ड टू द राइट ऑफ डी. नीदर ए नॉर डी आर ऑन द एक्सट्रीम एंड्स. अगर एक्सट्रीम एंड में नहीं है थर्ड होगा तो यहां बैठाएंगे फर्स्ट सेकेंड थर्ड. डेफिनेटली ये डेफिनेट कंडीशन है हमारे पास. सो ए सेट्स थर्ड टू द राइट ऑफ डी. डी नॉर्थ की तरफ देख रहा है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड ए यहां पर आ जाएगा. ये डेफिनेट कंडीशन है हमारे पास. आगे चलते हैं. टी फेसेस डी, तो डी जहां बिठाया हमने वहां पर हम टी भी बिठा देंगे. आगे चलते हैं. वी डज नॉट फेस ए, तो वी यहां पर नहीं आएगा. एंड वी डज नॉट सिट एट एनी ऑफ द एक्सट्रीम एंड्स. वी यहां भी नहीं आएगा, वी यहां भी नहीं आएगा, तो वी इन दोनों में से कहीं एक पे आएगा. तो हम V को यहां रख सकते हैं या यहां रख सकते हैं, बाकी जगह से मिटा देते हैं. दो ऑप्शंस बन रही है हमारे पास. B sits at one of the extreme ends. चलिए one only two people sit between B and E and E does not face V. अगर B को मैं यहां बैठाता हूं तो दो लोग छोड़ के मैं E यहां बैठाऊंगा, बट यहां पर V आ सकता है, तो B को मुझे यहां बैठाना होगा. अगर मैं बी को यहां बैठाता हूं, दो लोग छोड़ के ई यहां पर आएगा, तो डेफिनेटली वी हमारा यहां ही आएगा. चलिए आगे चलते हैं. टू पीपल सिट बिटवीन आर एंड क्यू. आर इज नॉट एन इमीडिएट नेबर ऑफ टी. आर यहां नहीं है, आर यहां नहीं है. टू पीपल सिट बिटवीन आर एंड क्यू. ओके, सी डज नॉट फेस वी, तो सी यहां नहीं आएगा, तो सी यहां आएगा डेफिनेटली. ए बी सी डी ई अगर हो चुका है हमारा, तो यहां पर हमारा F होगा. तो नीचे वाली रो तो हमारी फाइनल है, ऊपर वाली रो देखते हैं. V इज नॉट एन इमीडिएट नेबर ऑफ T. V तो T का इमीडिएट नेबर नहीं है, तो V यहां, दो ऑप्शन थी, V यहां नहीं आ सकता, V डेफिनेटली यहां आएगा. C डज नॉट फेस V, ये हो चुका है. R इज नॉट एन इमीडिएट नेबर ऑफ T. द टू पीपल सिट बिटवीन, अगर मैं R को यहां बिठाता हूं तो दो बंदे छोड़ के Q यहां नहीं आ सकता, तो R को मुझे यहां ही बिठाना पड़ेगा और Q यहां बिठाना पड़ेगा. आगे चलते हैं. R एंड Q. R इज नॉट एन इमीडिएट नेबर, C डज नॉट फेस T, P इज नॉट एन इमीडिएट नेबर ऑफ R. P यहां नहीं है, तो P यहां पर है. P Q R, तो S डेफिनेटली यहां पर है, तो ये हमारा अरेंजमेंट बन चुका है. चलिए क्वेश्चन देखते हैं. Who among the following sit at the extreme end of the row? यहां P और R है और C और B और C है. C is the right option for 69th question. चलिए आगे चलते हैं. 70th, who among the following face A? S faces A, so E is the right answer. Then we go for 71st, how many people are sitting between T and S? T and S के बीच में दो लोग बैठे हैं, so 2, so 71 B is the right answer. 72, P is related to V, दो लोग छोड़ के. In the same manner, C is related to F, दो लोग छोड़ के. How is E related to? E is related to B, so 72 question, A is the right answer, F. 73rd क्वेश्चन की ओर चलते हैं. विच अमंग द फॉलोइंग इज ट्रू रिगार्डिंग एफ. एफ सेट सेकंड टू द राइट ऑफ सी. फर्स्ट सेकंड, नो, ही सेट्स थर्ड. एफ इज नॉट एन इमीडिएट नेबर ऑफ ए, इट इज. एफ सेट्स थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ डी, टू द राइट ऑफ डी सेकंड.
So F sits at one of the exponents. No, F faces V. This is correct. So 73rd question, E is the correct option. चलिए 74th की ओर चलते हैं. ऑल डेस्क का चेयर, ऑल चेयर आर टेबल्स, ऑल टेबल्स आर बॉक्सेस और बॉक्सेस आर ट्रंक्स. चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं. सम ट्रंक्स आर टेबल्स, बिल्कुल हैं. ऑल चेयर्स आर बॉक्सेस, बिल्कुल हैं. सम बॉक्सेस आर डेस्क, बिल्कुल हैं. ऑल डेस्क आर ट्रंक, वो भी हैं. सो ऑल फॉलोज. सो 74th क्वेश्चन, डी इज द राइट ऑप्शन. 75th की ओर चलते हैं. ऑल बुकलेट्स आर पैकेट्स. ये जो ऑल बुकलेट्स हैं वो पैकेट्स हैं. ऑल पैकेट्स आर बॉटल्स. सम बॉटल्स आर कैंस. सम कैंस आर पिचर्स. ये था पैकेट्स का, ये है पिचर्स का. चलिए सम पिचर्स आर बॉटल्स. कुछ पिचर्स बॉटल्स हो भी सकती, नहीं भी हो सकती. सो नो. सम कैंस आर पैकेट्स. कैंस आर, सम कैंस आर पैकेट्स. सम कैंस आर पिक्चर्स इज फाइन. सम बॉटल्स आर कैंस. तो कुछ कैंस पैकेट्स हो भी सकते, नहीं भी हो सकते, गैप है. आगे चलते हैं. सम बॉटल्स आर बुकलेट्स. हाँ, सम बॉटल्स बुकलेट्स डेफिनेटली हैं. सो थ्री इज द वन विच फॉलो. सो डी इज द राइट आंसर फॉर 75th. 76th. सम रोप्स आर वॉल्स. सम वॉल्स आर स्टिक्स. ऑल स्टिक्स आर चेयर्स. ऑल चेयर्स आर टेबल्स. चलिए 76th क्वेश्चन देखते हैं. सम टेबल्स आर वॉल्स. सम टेबल्स आर वॉल्स, वो डेफिनेटली ट्रू है. सम चेयर्स आर रोप्स, ये हो भी सकते, नहीं भी हो सकते. सम स्टिक्स आर रोप्स, ये भी हो सकते, नहीं भी हो सकते. सो ए इज द करेक्ट, लाइक फर्स्ट इज द ओनली ऑप्शन विच इज ट्रू. सो बी इज द ऑप्शन. सो 76th क्वेश्चन, बी इज द राइट आंसर. 77th की ओर चलते हैं. एन इज 3 meters टू द ईस्ट ऑफ ओ. अगर ओ को मैं यहां बैठाता हूं तो एन यहां बैठेंगे. उसके बाद पी, पॉइंट पी इज 2 meters वेस्ट ऑफ टी. ओ और एन के बीच में कुछ है तो हमें पता चलेगा. पॉइंट एम एंड पॉइंट पी आर 8 meters नॉर्थ एंड 5 meters साउथ विद रिस्पेक्ट टू एन. सो जो एम है वो 8 meters नॉर्थ है एन से. और जो पॉइंट पी है वो कितने मीटर है, 5 meters है एन से. ठीक है. अब पॉइंट पी इज 2 meters वेस्ट ऑफ पॉइंट टी. यहां 2 meters होगा तो टी आ जाएगा. आगे चलते हैं. पॉइंट एम एंड पी का हो चुका है. टी इज 10 meters साउथ ऑफ पॉइंट एस. तो यहां से 3 meters छोड़ के एस होगा तो टी. यहां टी इज 10 meters साउथ ऑफ पॉइंट एस. ठीक है. और यू इज 3 meters नॉर्थ ऑफ पॉइंट. तो इसकी लाइन पे यू होगा 3 meters पे. ये हमारा एस है ये पॉइंट और वो है यू. चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं. इन विच डायरेक्शन यू इज विद रिस्पेक्ट टू एम टुवर्ड्स द ईस्ट. बी इज द आंसर फॉर 77th क्वेश्चन. नेक्स्ट इज 78. आकाश स्टार्ट्स फ्रॉम पॉइंट ओ. ही रीच्ड पॉइंट एस
via PT. Okay, calculate the distance. 3 plus 5 is 8, 8 plus 2 is 10, 10 plus 10 is 20. So, 78th question B is the right option, that is 20 meters. 79th ki aur chalte hain. सेवन फ्रेंड्स हैं, सेवन फ्लोर्स ऑफ द बिल्डिंग में रहते हैं, डिफरेंट गेम्स पसंद है. चलिए, सेवन सिक्स फाइव फोर थ्री टू वन. यहां पर नेम आएगा और यहां पर गेम आएगी. चलिए देखते हैं. Only three people live between the floor on which A lives. Three people live above the floor. तो वन टू थ्री छोड़ के A यहां पर होगा. डेफिनेट कंडीशन है. फोर्थ फ्लोर पे ओनली वन पीपल लिव बिटवीन A एंड द वन हु प्लेस बेसबॉल. चलिए ऑप्शन बनेगी फिर आगे. अगर A हमारे यहां बैठा है, वन पीपल लिव बिटवीन, तो एक नीचे छोड़ के बेसबॉल यहां पर होगा या एक ऊपर बेसबॉल यहां होगा. चलिए दो ऑप्शंस है. वन पीपल लिव बिटवीन ए एंड द बेसबॉल. फाइव पीपल लिव बिलो द वन हु प्लेज बैडमिंटन. F lives immediately below the one who plays badminton. नहीं है, the one who plays badminton lives on the even numbered floor. अगर ये 4 है, 2 है, तो यहां 4 पे आ सकता है, 6 पे आ सकता है. ठीक है, और ये बोला गया है कि F lives immediately below the one who plays badminton. The one who plays badminton lives on even numbered floor. Only three people live between the one who plays बेसबॉल एंड टेनिस. वन टू थ्री, तीन लोग छोड़ के सिक्स पे मैं टेनिस को बैठा सकता हूं. सिमिलरली वन टू थ्री छोड़ के टेनिस को बैठाया जा सकता है. ओनली टू पीपल लिव बिटवीन बी एंड द वन हु प्ले गोल्फ. ई लिव्स इमीडिएटली अबव सी. ई डजंट प्ले टेनिस. द वन हु प्लेज गोल्फ लिव्स ऑन द फ्लोर बिलो द फ्लोर ऑन विच बी लिव्स. ओके, the one who plays cricket does not live immediately above or immediately below B. D does not live immediately above or below A. So D यहां पर नहीं बैठेगा. D यहां नहीं है, D यहां नहीं है. चलिए देखते हैं फिर से एक बार ऊपर से. ओनली वन पीपल लिव बिटवीन A एंड बेसबॉल हो चुका है. थ्री पीपल अबव A हो गया. F lives immediately below the one who plays badminton. The one who plays badminton on the even numbered floor. अगर मैं बैडमिंटन को यहां बैठाता हूं और वो बोलता है कि F lives immediately below the one badminton. The one who plays badminton lives on the even numbered floor. चलिए बैडमिंटन को मैं फिर फोर्थ पे बैठाता हूं. F lives immediately below where the one who plays badminton. Only three people live between the one who plays baseball and the one who tennis ho gaya. The only two people live between B and the one who plays golf. E lives immediately above C. E lives immediately above C. तो C अगर यहां पर है तो E यहां पर नहीं हो सकता क्योंकि E टेनिस नहीं खेलता. अगर C को मैं यहां बैठाऊं तो मेरे को C यहां बैठाना होगा. C, E lives immediately above C and next is, it says E does not play tennis, that is fine. The one who plays golf lives between the below the floor on which B lives. तो golf और B के बीच में हमारे दो लोग बैठेंगे. तो B को मैं यहां बैठाता हूं तो दो लोग छोड़ के यहां golf नहीं आ सकता. B को मैं यहां बैठाता हूं अगर तो दो लोग छोड़ के golf यहां आ सकता है. तो B यहां होगा, दो लोग छोड़ के गोल्फ यहां बैठाएंगे हम. D यहां आ नहीं सकता तो D यहां पर डेफिनेटली आएगा. तो बचा क्या? G.
जी यहां पर आएगा, जी डज नॉट प्ले फुटबॉल, तो फुटबॉल यहां ऊपर आएगा नीचे आएगा, फुटबॉल और बोला गया है कि ई लिव्स यूजुअली अबाउट ई डजंट प्ले टेनिस, द वन हु प्लेज गोल्फ इज ऑन द इवन नंबर फ्लोर बिलो द, हाँ या द वन हु प्लेज क्रिकेट डज नॉट लिव इमीजिएटली अबव और बिलो बी, तो क्रिकेट यहां नहीं आएगा, क्रिकेट यहां आएगा। अगर सारी गेम्स आ चुकी है तो यहां पर कौन सी गेम बची है हमारे लिए, शूटिंग। चलिए ये हमारा अरेंजमेंट बन जाता है, देखते हैं क्वेश्चंस। विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू विद रिस्पेक्ट टू जी एज द गिवन इंफॉर्मेशन, द वन हु इमीडिएटली बिलो जी इज टेनिस, नो, जी लिव्स ऑन द सेवेंथ नंबर फ्लोर, नो, जी लिव्स इमीडिएटली बिलो ई, नो, जी लिव्स ऑन द ग्राउंड, नो, जी प्लेस, तो 79th क्वेश्चन के लिए द वन हु लिव्स इमीडिएटली बिलो जी प्लेस बैडमिंटन, हाँ बैडमिंटन खेलते हैं, तो ए इज द राइट ऑप्शन। 80th among the following lives on the third number floor, that is F or the one who plays golf. So B is the right option for 80th question. 81st question, who lives immediately above E? E ke upar F rehta hai, that is E option. So 81 question, E is the right answer. 82, which of the following game does D play? D khelta hai football. So which is our option E? So 82 question, E is the right option. 83rd, how many players live between the floor on which D lives and the one who plays badminton? दो लोग बैठते हैं, so B, 83rd question, B is the right answer. 84th के लिए चलते हैं। Question mark की जगह पे क्या आएगा? चलिए देखते हैं। N is daughter of O. N is daughter of O and O is father of P. तो O अगर ऐसे father हैं तो P का gender नहीं पता हमें, and P is what to Q, so is that Q is the mother of N, so P should be either son or daughter, that is इधर प्लस और मल्टीप्लाई। सो 84th क्वेश्चन, यहां पर या तो ये सन होना चाहिए या डॉटर होनी चाहिए, दैट इज प्लस और मल्टीप्लाई, सो ई इज द राइट ऑप्शन फॉर 84th. 85th की ओर चलते हैं। ट्रू ऑन बेस ऑफ द रिलेशन, ओके, एस इज वाइफ ऑफ टी, टी इज son of V, so T is son of V, V is father of W, W is wife of Y, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है हमारा, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू, टी इज ब्रदर ऑफ वाई, नहीं, एस इज डॉटर इन लॉ ऑफ डब्ल्यू, नहीं, एस इज डॉटर इन लॉ ऑफ वी, हाँ दिस इज ट्रू, सो 85 क्वेश्चन, सी इज द करेक्ट आंसर। 86 की ओर चलते हैं। मैं इक्वेशन लिख लेता हूं, एम प्लस एन माइनस पी स्टार क्यू, यही ऑप्शन है हमारी। चलिए m प्लस एन मीन्स m इज द डॉटर ऑफ n, n माइनस p मीन्स n इज फादर ऑफ p, p स्टार q इज p इज सन ऑफ q, ठीक है। चलिए देखते हैं 86th क्वेश्चन, एम इज द ब्रदर इन लॉ
ऑफ क्यू नो 86 क्वेश्चन ये तो गलत है एम इज अंकल ऑफ क्यू नो एम इज डॉटर ऑफ क्यू दिस इज ट्रू सो 86 क्वेश्चन सी इज द राइट आंसर चलिए 87th की ओर चलते हैं अरेंजमेंट हमें दिया गया हमें एज पर द क्वेश्चन फाइंड करना है हाउ मेनी सब सिंबल्स आर देयर इन द अबव अरेंजमेंट ईच ऑफ विच इज इमीडिएटली प्रीसीडेड बाय अ लेटर बट नॉट इमीडिएटली फॉलोड बाय अ लेटर तो एक ही आता है जो है हमारा डी कॉपीराइट 5 87th के लिए सो वन इज द राइट ऑप्शन फॉर 87th 88 की चलते हैं विच ऑफ द फॉलोइंग इज द 9th टू द राइट ऑफ द 20th एलिमेंट फ्रॉम द राइट एंड 9th टू द राइट टू द 20th एलिमेंट ऑफ द 20 माइनस 9 11th अरेंजमेंट निकालना है राइट से तो अगर हम इस अरेंजमेंट देखेंगे 11th जब हमें निकालना होगा तो वो आएगा 5 विच इज आर ऑप्शन डी सो 88 क्वेश्चन डी इज द राइट ऑप्शन चलिए 89th की ओर चलते हैं विच ऑफ द फॉलोइंग शुड कम इन द प्लेस ऑफ क्वेश्चन मार्क इन द अबव सीरीज ऑन द अरेंजमेंट गिवन बिलो चलिए देखते हैं एक बार मैं लिख देता हूं K9D $2 M JUR और क्वेश्चन मार्क ठीक है $2 M JUR अब अगर अरेंजमेंट हम देखते हैं तो K$D कैसे आ रहा है दो छोड़ के डी और डी से तीन छोड़ के डॉलर ठीक है नेक्स्ट आता है K9D अगर K9D देखें तो K आएगा एक छोड़ेंगे 9 और नेक्स्ट डी सिमिलरली आगे चलते हैं 2 कैसे आया डी से दो छोड़ेंगे तो 2 आ जाएगा 2 से एक छोड़ेंगे डॉलर और उसके साथ M M से दो छोड़ेंगे J आएगा एक छोड़ेंगे U और साथ में R दो छोड़ेंगे तो सिग्मा साइन आएगा तो 89th क्वेश्चन के लिए हमारा होगा सिग्मा उससे हम अरेंजमेंट में दो छोड़ेंगे एक छोड़ेंगे तो 5 और नेक्स्ट इज W तो सिग्मा 5W फॉर 87th फॉर 89th क्वेश्चन विच इज आर ऑप्शन ए सो 89th क्वेश्चन ए इज द राइट ऑप्शन चलिए 90th पे चलते हैं हाउ मेनी सच कॉन्सोनेंट्स आर देयर इन द अबव अरेंजमेंट ईच ऑफ द फॉलोइंग इमीडिएटली प्रीसीडेड बाय अ नंबर एंड इमीडिएटली फॉलोड बाय अ नंबर फॉलोड बाय अ सिंबल तो दो ही आ रहे हैं हमारे 9D और कॉपीराइट सिंबल है और एक है 2T और डॉलर सिंबल दो है सो 90th क्वेश्चन सी इज द राइट आंसर 91st हाउ मेनी सच नंबर्स आर देयर इन द अबव अरेंजमेंट ईच ऑफ द विच इज followed by a symbol but not immediately followed by a consonant there is no number so 91 a is the right option chaliye next question ki aur chalte 92 ye ek hamara 92 question is our puzzle sitting arrangement hai circular sitting arrangement hai sabhi center ki aur dekh rahe hain aur har kisi apni apni gaadi hai chaliye dekhte hain इसमें कुछ चार लोग हैं जो सेंटर की तरफ देख रहे हैं और चार लोग हैं जो सेंटर की तरफ नहीं देख रहे ओके द वन हु इज महिंद्रा इज सिटिंग ऑन द लेफ्ट ऑफ एस अगर एस बाहर देख रहा है तो उसके लेफ्ट में महिंद्रा बिठाएंगे I'll write Mahindra this way, MAH. Similarly, अगर S अंदर देख रहा है तो Mahindra हम यहां बिठाएंगे The one who is Mahindra is sitting on the immediate left of S who does not have Fiat. तो S के बाद Fiat नहीं है चलिए आगे चलते हैं S is third to the right of W. W अगर अंदर देख रहा है ये ना मल्टीपल अरेंजमेंट्स बन रहे हैं यहां पे
चलिए W अगर बाहर देख रहा है SS थर्ड टू द राइट ऑफ W ये अरेंजमेंट आएगा. आगे चलते हैं. वी आर ऑलमोस्ट टूवर्ड्स द एंड ऑफ आवर प्रेजेंटेशन. 92nd क्वेश्चन चल रहा है हमारे पास. 8 क्वेश्चन और हैं. एस इज टू द थर्ड टू द राइट ऑफ W, V इज फोर्थ टू द लेफ्ट ऑफ U. नीदर V नॉर U आर इमीडिएट नेबर्स ऑफ ईच अदर. सो इमीडिएट नेबर्स ऑफ S. तो S पे आएगा नहीं. तो अगर फोर्थ होता है तो आमने सामने वाली अरेंजमेंट बनती है. सो हम V को यहां रखेंगे, U को यहां रखेंगे. ऑलराइट, मैं आपको डायरेक्ट अरेंजमेंट वो बना के दूंगा जो करेक्ट अरेंजमेंट है एज पर द क्वेश्चंस. ठीक है. R हैज ऑडी एंड सेट एग्जैक्टली बिटवीन P एंड U. U यहां पर होगा तो P R के पास ऑडी है और वो P और U के बीच में है. R इज फेसिंग द सेंटर. R सेंटर फेस कर रहा है और क्या बोला गया है एंड इज टू द राइट ऑफ बोथ पी एंड यू. मतलब अगर आर यू के राइट में तो यू बाहर देख रहा है और पी के राइट में है तो पी अंदर देख रहा है. टी इज थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ पी. अगर पी आ गया तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड टी यहां पर आ चुका है लेफ्ट ऑफ पी हु है सुजुकी. तो पी के पास सुजुकी है. P sits third to the left of the one who has Mahindra. First, second, third. Left के लिए तो T बाहर देख रहा है. अभी तक हमारे एक दो तीन चार बाहर देखने वाले हो चुके हैं तो चार बाकी के अंदर ही देखेंगे. First, second, third and fourth. All right. The one who has Maruti sits second to the left of the one who has Suzuki. Second to the left. तो V के पास Maruti है. The one who has BMW sits second to the right of S. First, second. तो BMW किसके पास है? U के पास. The one who has Toyota sits second to the right of the person who has Audi. Toyota इसके पास होगी. यहां पर आएगा कौन? हमारे फ्रेंड से PQRSTUV. P क्यों नहीं है हमारे पास तो क्यों यहां पर आएगा. क्यों के पास टोयोटा हो गई. फियाट इसके पास नहीं है तो फियाट इसके पास है. फियाट के छोड़ के बाकी गाड़ी कौन सी बची हमारे पास? होंडा. तो एस के पास होंडा है. चलिए अरेंजमेंट बन चुका है. क्वेश्चन देखते हैं. हु हैज द होंडा कार. होंडा कार एस के पास है विच इज आर ए. सो 92 क्वेश्चन. ए इज द करेक्ट ऑप्शन. विच आर द फॉलोइंग अरेंजमेंट सिट्स थर्ड टू द राइट ऑफ द वन हु हैज फियाट कार. फियाट के हमें निकालना है थर्ड टू द राइट. फर्स्ट सेकंड थर्ड एस दैट इज बी. सो 93 क्वेश्चन. बी इज द राइट ऑप्शन. 94th अमंग द फॉलोइंग सेट्स थर्ड टू द राइट ऑफ लेफ्ट ऑफ डब्ल्यू. डब्ल्यू के थर्ड लेफ्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड यू विच इज ऑप्शन सी. सो 94 क्वेश्चन. सी इज द राइट ऑप्शन. 95 फोर ऑफ द अलाइक इन सम वे. हमें बताना है कि कौन सा नहीं है. यू और क्यू एक साथ बैठे हैं. आर एंड टी एक साथ नहीं बैठे. पी एंड एस आमने सामने है. एक अंदर एक बाहर. आर एंड टी दोनों बाहर. पी एंड एस एक अंदर है एक बाहर है. एस एंड टी दोनों बाहर हैं. आर और डब्ल्यू एक अंदर है एक बाहर है. सो डेफिनेटली जो दोनों बाहर हैं 95th क्वेश्चन में विच इज एस एंड टी इज द करेक्ट ऑप्शन. सो डी इज द राइट ऑप्शन. 96th की ओर चलते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू. द वन हु इज फियाट इज फेसिंग सेंटर. नहीं बाहर देख रहे हैं. U has BMW बिल्कुल सही बात है. एंड ही इज फेसिंग सेंटर. नो बाहर है. द वन हु हैज Toyota इज ऑन द इमीडिएट राइट ऑफ S. C इज अ करेक्ट ऑप्शन फॉर 96th. द वन हु हैज Toyota इज ऑन द इमीडिएट राइट ऑफ S. ओनली A एंड C आर ट्रू. द वन हु हैज Fiat इज नॉट फेसिंग द सेंटर. दैट इज ऑल्सो ट्रू. सो येस D इज द राइट ऑप्शन. दैट ए भी ट्रू है और सी भी ट्रू है. सो 96 क्वेश्चन. डी इज द राइट आंसर. 97th की ओर चलते हैं. कोडिंग के सवाल हैं ये. V
वी आर बेस्ट फ्रेंड्स एंड रिटर्न एज सो वी गुड आर प्लेयर्स. चलिए इसमें क्या होगा कि हमें कंपेयर करना होगा फर्स्ट को सेकेंड के साथ, फिर थर्ड के साथ, फिर फोर्थ के साथ, और जो सेम वर्ड्स हैं उसको कॉमन निकालना होगा. सो यहां से अगर हम देखेंगे तो वी हमारा आएगा सी ए, जो आर आएगा हमारा वो आएगा एन ए, बेस्ट के लिए हमारे पास आएगा एस ए, सो वी आर बेस्ट. फ्रेंड्स के लिए आ रहा है हमारा टी ए, गुड के लिए आ रहा है हमारा बी ए, प्लेयर के लिए आ रहा है के ए, मोर मोर के लिए हमारा आ रहा है पी ए, अब ओन और जो एम है इसके लिए हम क्लियरली नहीं बता पा रहे. इसके लिए यहां ये क्यू ए है और ये आ रहे है, या ये आ रहे है और या ये क्यू ए है. चलिए क्वेश्चंस की ओर चलते हैं. व्हाट इज द कोड फॉर मोर? मोर के लिए कोड हमारा निकला है पी ए, विच इज आर ऑप्शन सी. विच ऑफ द कोड फॉर फ्रेंड्स? फ्रेंड्स के लिए है टी ए, विच इज आर ऑप्शन ए. 99th क्वेश्चन की ओर चलते हैं. बेस्ट फ्रेंड्स, बेस्ट के लिए एस ए, फ्रेंड्स के लिए टी ए. एस ए टी ए कहां आ रहा है हमारा बी में, सो 99th क्वेश्चन बी इज अ करेक्ट ऑप्शन. मे रिप्रेजेंट ओन आर गुड फ्रेंड्स. अब ओन का हमारा कुछ नहीं है, पर गुड फ्रेंड्स का क्या है? बी ए और टी ए आर, ओके, रिप्रेजेंट ओन आर गुड प्लेयर्स. आर का एन ए हो गया, गुड का हमारा बी ए हो गया, प्लेयर का हमारा के ए हो गया. एन ए बी ए और के ए ये हमारा किस किस ऑप्शन में आ रहा है? ये आ रहा है ई में और डी में, ठीक है. तो डी में जो है वो एस ए, एस ए इज फॉर बेस्ट, ये गलत हो गया. ई इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर 100th क्वेश्चन, दैट बी ए एन ए एंड के ए. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस सॉल्यूशन. फॉर मोर सच वीडियोज प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल मेक माई एग्जाम. थैंक यू.